तो हाय फ्रेंड्स, मैं सिद्धांत मनवार और आप देख रहे हैं टेक सीड। तो आज की वीडियो में मैं बताने वाला हूँ कि अपने Realme U1 स्मार्टफोन में आप अपने मनपसंद रिंगटोन कैसे सेट करें। तो मैंने पिछली भी वीडियो बनाई थी कि Realme 2 Pro में कैसे रिंगटोन सेट करें। तो काफ़ी लोगों ने मुझे Realme 2 और U1 के ऊपर भी वीडियो बनाने के लिए कहा है। तो मैं आज की वीडियो में Realme U1 के ऊपर वीडियो बनाऊंगा। कल मैं C1 पर भी बना दूंगा आपको। तो चलिए फ्रेंड्स शुरू करते हैं। तो सबसे पहले हमें जाना होगा सेटिंग में आपको सबसे पहले यहाँ पे साउंड एंड वाइब्रेशन में जाना होगा। इस पे जाने के बाद हमें यहाँ पे रिंगटोन का ऑप्शन मिलेगा। ये आप देख सकते हैं रिंगटोन। तो यहाँ पे मैंने ऑलरेडी रिंगटोन सेट कर रखा है। देख सकते हैं आप। तो ऐसे आप रिंगटोन सेट कर सकते हो। अगर आपको मैसेज टोन भी सेट करना होगा तो आप यहाँ पे आ सकते हो और यहाँ से आप काफ़ी सारे मैसेज टोन भी आप सेट कर सकते हो। तो मैं फिलहाल यही रखता हूँ। और अगर चाहो तो आप डायल पैड टोन इसे भी ऑफ कर सकते हो और दूसरे कोई नोटिफिकेशन आएंगे तो भी आप उसे भी सेट कर सकते हो। तो और यहाँ पे जो रियल साउंड टेक्नोलॉजी है ना, जो आप हेडफोन में गाने सुनते हो तब इसे ऑन करके रखिएगा। इससे आपका ऑडियो आउटपुट भी कुछ बढ़ जाएगा। तो फ्रेंड्स, आज की वीडियो में इतना ही और Realme C1 की भी वीडियो जल्दी आएगी। तो थैंक यू फ्रेंड्स।